हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ बॉक्स। आज की वीडियो में बात करेंगे महासुदर्शन घनवटी की। इसको बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, जैसे डाबर, ऊंझा, वैद्यनाथ। आप चाहे तो इसे कहीं से भी ले सकते हैं। इसके बेनिफिट्स और नुकसान आज जानेंगे। इसको लेने का तरीका ये है, अगर आप बुखार सामान्य है या कफ कोल्ड हो रहा हो तो आप इसकी एक एक गोली सुबह शाम ले सकते हैं। इसको दूध के साथ या पानी के साथ भी ले सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों, ज्वर कैसा भी हो, विषम हो या सामान्य, आपको इसे लेना है। सिर दर्द और बदन दर्द में भी ये बहुत अच्छा काम करती है और इसका काफ़ी फ़ायदा होता है। यानी कहना चाहिए कि हमारे शरीर के लिए रामबाण है। इसके साथ ही पेट से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है, ये सारी समस्याएं उनसे दूर होती है। इसे आप 3 साल तक इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको ऐसी कोई गंभीर समस्या है तो अपने चिकित्सक की देखभाल से इसे ले सकते हैं। इसकी मुख्य औषधि का इस्तेमाल किया गया है और वो है चिरायता। ये बहुत ही अच्छी औषधि है और हमारे शरीर को स्वस्थ रखती है। तो इसकी कॉस्ट 100 रुपये है और इसकी एक्सपायरी डेट 2024 है। ये हमारे शरीर को स्वस्थ रखती है और बहुत चीज़ों में यूज़ होती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी महासुदर्शन घनवटी की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी, और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं फिर एक नई उन्मान के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।